मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूँ इस रास्ते में मौत है। तो कैसी हुआ? मैं 24 घंटे उन्होंने बाहर बैठे थड़े से देखता तो हम उन्होंने की डिमांड की थी, मेरी बुरखा लैके आना कहते उधरों। तो मैं तुम्हें बहुत चाहता हूँ। ओके तो इसलिए अरेंज मैरिज कर ले। अरेंज मैरिज कर ले। सोड़ा पेंट कोट पा के ना चने उठो देख रेड़ के ले आंदे हां जी। बाबा दोनों के एक्शन। बॉस हम अचानक उधर गए। ए केड़ा बॉस है डफ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टी टाइम में खुश आमदीद जी। कैसे हैं आप सर? साडे नाल फिर आ गया एक गिच गया साडे नाल साजी। ये हुण जांदा ही नहीं, पता नहीं की गल आ, बहाने बहाने ना इहनूं बाहर भी कढ़ी दा हिसाब ना ही। एवें किसी ने लाहौर जाना होवे ना तैनूं कहीदा यार सीर नूं पुछ लै, इहनूं भी लै जाए जाणा। उहने नहीं इहनूं जाण दिओ भाई, मतलब टिक गया इत्थे। मेरे कोल इक आइडिया है। की ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿਲੰਡਰ ਮੁੱਕ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ, ਉਹਨੇ ਚੱਲ ਜਾਣਾ। ਉਹ ਨਹੀਂ, ਉਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਉਹਨੇ ਇੰਨੀ ਸਾਜੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਚਾਹ ਦਾ ਸਮਾਨ ਇਸ ਦਾ ਮੈਂ ਸਾਥ ਲਾਹੌਰ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਕਿਉਂ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਗਿਆ ਬਾਜੀ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਪੱਕੇ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾਦਰੇ। ਅਸੀਂ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜੈਨੂਇਨ। ਅਸੀਂ ਐਡੇ ਸ਼ੋਅ ਨੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ 10-12 ਕਰ ਲਏ ਆ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਦੂਰ ਕਿਤੇ ਨਿਕਲੇ ਹਾਂ, 10-15 ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਅੱਜ ਜਿੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨਾ, ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਏ ਆ ਇਸ ਟਾਈਮ, ਯਾਨੀ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਗੈਪ ਆ। ਗੈਪ? ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਇੱਥੇ, ਮੈਂ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਸੀਂ ਭਾਅ ਜੀ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ 10-12 ਸ਼ੋਅ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲ ਗਏ, ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਨਿਕਲ ਗਏ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਹੋਰ ਜੀ, ਮਿੱਠਾ ਸਾਹਿਬ ਉਮਰੇ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਖੈਰ ਕਰੇ, ਦੁਆ ਕਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ 21 ਦਿਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੂੰ ਚੱਲਾਂ ਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਤੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਯਕੀਨਨ ਇਹ ਵੀ ਹੋਣਾ ਵਾ ਕਿ 21 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਵੀ ਉਸਤਾਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਮੈਂ, ਯਾਨੀ ਮੈਨੂੰ ਸੀਫ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਲੋਕੀ ਉਮਰਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਸਾਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਕਰੋ 21 ਦਿਨ ਜਿੰਨੀ ਤਨਖਾਹ ਬਣਦੀ ਨਾ ਅੱਧੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦੇਣਾ, ਅੱਧੀ ਮੇਰੀ ਕੱਟ ਲੈਣਾ। ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹਰ ਕੋਈ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਉਮਰਾ ਕਰਨ ਚੱਲ ਜਾਵੇ? ਸਰ ਇਸ ਲਈ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨਸ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਹਜ ਉਮਰਾ ਜੋ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ऐसी इबादत है, तो इसके लिए तो सादत होती है। और आपके लिए भी भाई से मतलब नहीं, एक मिसाल है, एक बंदा जो कह रहा है कि भाई नहीं हाले मेरा काम आ, या तू अगले महीने चल जी, या तू हफ्ता हफ्ता करके 4 बजे चला जा, मोस्टली ले, या तू 21 दिन वास्ते तू जाना, 14 दिनों का भी हों, 13 दिनों का भी हों, 13 दिन भाई तू फिर उमरा तो एक दिन में हो जाता है। नहीं नहीं, मतलब टूर है ना। हाँ, टूर 12-13 दिन का भी हों, बिल्कुल ऐसे ही, तो तू 2 हफ्ते का टूर कर ला, बिल्कुल ठीक। मतलब 21 दिन, मतलब मैं ये नहीं समझ आ रही कि इदा क्यों है। बहुत तगो दू की, मैं सर पैकेज लेना 14 दिन का, और बाखुदा जिन्नी काम के पिछो फिक्र मैनू आ, मैं दोस्तों बाब न सारे क्या, भाई फैसल क्या, फरीद मैं स्पैशल कॉल की, मैं कहा यार पिछो उस्ताद जी डिस्टर्ब नहीं करना, तंग नहीं करना। वाह वाह वाह, तेरी बड़ी इन्होंने मान लेनी, इतने रह के नाल तू ये करा नहीं सकिया, तेरे पिछो कर लेंगे। ओ जी ओए, तू सिर्फ ना उमरे का जेन च रख, ये छड़ दे। ਅਬਾਸ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਨੀ ਕਿ ਮਿੱਠੇ ਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ, ਭਾਈ ਜਾਨ ਤੂੰ 21 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਤੂੰ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇੰਜ ਵੇਖੇ ਨਾ, ਫਸਟ ਜਦੋਂ ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਪਵੇ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸਰ, ਜਦੋਂ ਫਸਟ ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਪਵੇ ਨਾ ਖਾਨਾ ਕਾਬੇ ਦੇ, ਉਦੋਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਣੀ ਕੋਈ, ਜਾਂ ਤੈਨੂੰ 21 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਤਨਖਾਹ, ਤੂੰ ਦੇਖ ਲਈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਵਾ ਉਹਦਾ, ਜੋ ਤੇਰਾ ਜ਼ਮੀਰ ਕਹੇਗਾ ਉਦੋਂ ਕਰ ਲੈ, ਜੇ ਤੇਰਾ ਜ਼ਮੀਰ ਮੰਨੇ ਤੇ ਠੀਕ ਆ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੇਖ ਲਈ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਤੂੰ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੰਨ ਜਾਏਗਾ ਜ਼ਮੀਰ ਤੇ ਇੰਜ ਮੰਨਣਾ ਵਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਜਾ ਜਾ ਭਾਈ, ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਤੂੰ ਦੁਆ ਕਰ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਮਤਲਬ। ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਨੇ ਹਰ ਹਾਲ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਰੱਖਣਾ ਵਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਲਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਡਰ ਵਾ, ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਈਜ਼ੀ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਨਾ ਕਰ ਦੇਵੇ ਕਿਤੇ, ਕਿ ਜਾ ਮਿੱਠੇ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ, ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡੱਕ ਕੇ ਰੱਖਿਓ, ਬਾਕੀ ਸੱਤੇ ਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ, 1,00,000 ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਹੋਰ ਦੱਸ ਹੈਂ, ਵੇਚਤਾ ਵਾਲਦਾ ਦਾ ਜ਼ੇਵਰ ਵੇਚਤਾ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਵੇਚੀ, ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਦਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖ, ਤੈਨੂੰ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇਰੀ ਉੱਤੇ ਨਜ਼ਰ ਸੀ,
ਕਿੰਮੀ ਦੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਪਈਆਂ ਸਾਜ ਜੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਭਾਬੀ ਦੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਅੰਮੀ ਦੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੀ। ਉਹ ਬੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਉਹ ਭਾਜਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈ ਜਾਣ ਦੇ, ਖਬਰਦਾਰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਕੀਤੀ ਨਾ। ਚਲੋ ਮਿੱਠੇ ਮੈਂ ਹੀ ਦਵਾਂਗਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਆ ਉਹ ਦੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਾਨਿਸ਼। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਤਾਂ ਨਾ ਦੇ ਯਾਰ, ਤੂੰ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਵਾਲਦਾ ਦਾ ਜੀਵਨ ਨਾ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਯਾਰ। ਉਹ ਵੇਖ ਨਾ, ਲੱਖ ਰੁਪਈਏ ਨਾ ਬੇਟਾ, ਨਹੀਂ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਰਾਤ ਨੂੰ ਅੱਬੇ ਦੀ ਟੰਗੀ ਕਮੀਜ਼ ਚੋਂ ਪੈਸੇ ਚੋਰੀ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਵੀ 70-80 ਰੁਪਏ ਹੋਣੇ। ਲੱਖ ਕਿੱਦਾਂ, ਤੂੰ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜੂ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਲੱਖ ਦੀ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਗਾ ਲੱਖ? ਯਾਰ ਮਿੱਠੇ ਮੈਂ ਦਾਰਿਆਂ ਕੋ ਤੇਰਾ ਸਾਥ ਸਾਥ ਕਰਾਵਾਂਗਾ, ਟੈਨਸ਼ਨ ਕਿਹਦੇ ਕੋ? ਤਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫ੍ਰੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਹ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਬਣੀਆਂ, ਐਨਜੀਓਸ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਸਿਮ ਤੇ 15 ਰੁਪਏ ਐਡਵਾਂਸ ਲੈ ਕੇ ਤੂੰ ਲੁਕਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦਾਰਿਆਂ ਕੋ ਕਰਾਉਣਾ? ਇਹਨੇ ਦਾਰੇ ਵਾਲੇ ਕੋ ਜਾਣਾ ਨਾ ਮਿੱਠੇ ਦਾ ਕਹਿਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕੋ ਖਿਆਲ ਕਰ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਤੂੰ ਮਿੱਠੇ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਤੇ ਚੱਲਾ ਉਮਰੇ ਤੇ। ਇਹ ਫੇਸਬੁੱਕ ਉਹ ਚਲਾਉਂਦਾ ਜਿਹ ਚ ਤਸਵੀਰਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫ੍ਰੀ ਵਾਲੀ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਡਾਟਾ ਮੋਡ ਆਫ ਹੁੰਦਾ। ਆਹੋ ਉਹ ਦੂਜੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ, ਉੱਤੇ ਲਾਟੂ ਘੁੰਮਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਂ। ਲਾਟੂ ਘੁੰਮਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ, ਉਹ ਚੱਲਦੀ ਜਦੋਂ 2400 ਖਰਚ ਉਹ ਵੀ ਚੱਲਦੀ। ਆਪ ਤਾਂ ਜੀ ਨੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਤਸਵੀਰ ਸੁੱਟੀ, 3-4 ਹੈਕਰ ਗੂਗਲ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਹ ਕੀ ਚਵਲਾ ਮਾਰਦਾ। ਆਪਣੀ ਤਸਵੀਰ ਸੁੱਟੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਤੇ ਬਲਰ ਕਰਕੇ ਲਿਖਤਾ, ਉਹ ਅੱਖ ਜੀ ਬਣਾ ਤੀ ਕਿ ਕੰਟੈਂਟ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੈਂਟ ਹਿਡਨ ਇੰਨੇ ਸੱਦਾ ਦਾ ਲਾਵਾ। ਹਾਂਜੀ ਤਸਵੀਰ ਸੁੱਟੀ, ਲੋਕੀ ਕੂੜਾ ਸੁੱਟਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਕੁਝ ਸੁੱਟੀ। ਲੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਲੋਕੀ ਕੂੜਾ ਸੁੱਟਦਾ ਵਾ? ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਤਸਵੀਰ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਸੁੱਟੀ ਤੇ ਉਹ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦਾ ਮਾਲਕ ਆ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਕਿਉਂ ਸਾਡੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਜੀ ਇਹਨੇ ਤਸਵੀਰ ਸੁੱਟੀ, ਹਲੇ 1 ਮਿੰਟ ਹੋਇਆ ਸੀ, 1 ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਹਦੀ ਪਿੱਛੋਂ ਆਣ ਕੇ ਉਹ ਸੁੱਟੀ। ਇਹਨੇ ਤਸਵੀਰ ਸੁੱਟੀ ਸਰ ਜੀ, 2 ਕੁ ਲਾਈਕ ਆਏ ਤੇ ਬਾਹਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰਾ ਵੀਰਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਛਾਇਆ ਪਿਆ। 2 ਲਾਈਕ ਹਾਲੇ ਇਹਨੇ ਤਸਵੀਰ ਪਾਈ ਆ ਮਾੜੀ ਜੀ ਆਪਣੀ ਨਾ, ਤੇ ਥੱਲੇ ਕੋਈ 15-20 ਵਿਊਜ਼ ਆ ਗਏ, ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਪਰਟ ਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਕਿ ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟ ਕਿੱਥੇ ਲਾਉਣਾ ਆਪਣਾ, ਲੈ ਮੋਨੇਟਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਕਿੱਦਾਂ ਆਨ ਕਰਨੀ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਓਕੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਸੀ ਬਈ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤਸਵੀਰ ਸੁੱਟੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਦਾਇਰਾ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਹੂੰ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਦਾਇਰਾ ਲਾਇਆ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਹੂੰ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਸੀਪ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਇਹ ਬਤਾਇਆ ਆਪਕਾ ਲਾਹੌਰ ਟੂਰ ਕੈਸਾ ਥਾ? ਯਾਰ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਜਾਨੀ ਭਾਈ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕੁਛ ਆਗਾਹੀ ਔਰ ਕੁਛ ਇਨਕਸ਼ਾਫਾਤ ਮੈਨੇ ਆਜ ਯਹਾਂ ਬੈਠ ਕੇ ਕਰਨੇ ਹੈ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਔਰ ਵੈਸੇ ਤੋ ਕੋਈ ਐਸੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਡਿਸਕਸੇਬਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਕੀ ਇਤਨੀ ਵਿਊਅਰਸ਼ਿਪ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਈ ਇਨਸਾਨ ਸੋਤਾ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਖਰਾਟੇ, ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਦਬੜ ਦੋਸਤ ਖਰਾਟੇ। ਓਏ ਓਏ ਹੋਏ, ਅੱਲਾ ਮਾਫੀ, ਅੱਲਾ ਮਾਫੀ। ਇੱਕ ਤੋ ਅਸਨੈਨ ਨੇ ਜੋ ਆਪਨੇ ਬਤਾਇਆ ਥਾ ਵੋ ਵਾਲਾ। ਯਾਰ ਮੈਂ ਬਾਈ ਕਬ ਮੁਨਕਰੂ ਇਸ ਬਾਤ ਸੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਹੈ ਤੋ ਜ਼ਿਆਦਤੀ, ਤੂੰ ਦਿਲ ਚ ਕਿੱਥੋਂ ਤੁਰਿਆ, ਤੂੰ ਦਿਲ ਚ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਪੀਠ ਪਿੱਛੇ ਖਰਾਟੇ ਮਾਰ ਰਿਹਾ। ਨਹੀਂ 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 ਸਰ, ਇਨਕਸ਼ਾਫਾਤ ਆਪ ਕੀਜੀਏ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਤੋ ਰਾਜ਼ ਅਫਸ਼ਾਂ ਕਰਨੇ ਲੱਗ ਗਏ ਭਾਜਨ। ਖਰਾਟੇ ਇੱਕ ਐਸੀ ਗੈਰ ਫਿਤਰੀ ਅਮਲ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਜੀ, ਸੁਲਾ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਨਗੇ ਚਾਏ ਚ? ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਉੱਤੇ ਵਾਲੀ ਸੀ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੈ ਲਈ। ਯਾਰ ਪੱਤੀ ਨਹੀਂ ਆਪ ਲੋਕੋਂ ਕਿ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਰਬੋਂ ਰੁਪਏ ਕੀ ਪੇਮੈਂਟਸ ਆਤੀ ਹੈ ਹਰ ਮਹੀਨੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਪੱਤੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਕਿ ਥੋੜੀ ਪਾਲਿਸ਼ ਪਾ ਦਾਂਗੇ ਵਿੱਚ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਦਾ ਬਾਗ ਪਾ ਦਿਆ ਕਰੀਏ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਕੱਪ ਚ ਭਾਈ ਜਾਨ। ਖਰਾਟੇ ਨਾਦਰੀਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਅਕਸਰ ਉਦੋਂ ਬੰਦਾ ਖਰਾਟੇ ਲੈਂਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਦੋਂ ਥੱਕਿਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਜੀ। ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਲੱਭ ਰਿਹਾ, ਇਸਕਾ ਹੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਐਸੀ ਆ, ਉਹ ਨੱਕ ਤੇ ਇੱਥੇ ਲਾ ਲਓ ਨਾ ਪੱਟੀ, ਖਰਾਟੇ ਰੁਕ ਜਾਂਦੇ, ਸਾਇਲੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਇਹਦਾ ਸਾਇਲੈਂਟ ਮੂਡ ਮਿਲਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਉਹ ਸੁੰਘਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਸੁੰਘ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸੌ ਜਾਓ, ਖਰਾਟੇ ਨਹੀਂ ਵੱਜਣਗੇ। ਹਾਂ ਜਾਨੀ ਭਾਈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਵੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਇਤਨਾ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸਕਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਅਮਲ ਹੋਤਾ ਹੈ ਆਪਕੀ ਥਕਾਵਟ ਸੇ। ਹਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਜਨਾਬ, ਸਹੀ ਸਹੀ ਦੱਸਣਾ ਮੈਨੂੰ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਆਰਟਿਸਟ, ਐਕਟਰ, ਰਾਈਟਰ, ਫਾਈਟਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਖਰਾਟੇ ਲੈਂਦਾ, ਪਲੇਅਰ? ਬਾਇਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤਾ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਟੋਮ ਕਰੂਜ਼, ਹਾਂਜੀ ਟੋਮ ਕਰੂਜ਼, ਨਾਦਰੀਨ ਟੋਮ ਕਰੂਜ਼, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਸੁਣਾ ਸਟੋਰੀ, ਸੁਣਾ ਉਹਦੀ, ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਸੁਣਾ ਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਖਰਾਟਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਪੇ ਸੁਣਾ, ਚੱਲ ਟੋਮ ਕਰੂਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਦੱਸ। ਓਕੇ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਪੜਿਆ ਨਾ ਉਹਦੀ ਬੀਵੀ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਸੁਣਾ, ਚੱਲ ਇਹਦਾ ਹੀ ਮੂੰਹ ਸੁਣਨਾ ਹੁਣ, ਜਿਹਨੇ ਆਪੇ ਹੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲੇ
ਉਹੀ ਟੌਮ ਕਰੂਜ਼ ਦਾ ਦੱਸੇ। अब उसकी एक्स वाइफ थी या मुझे कंफर्म नहीं है वो, क्योंकि आपसे काफी कदर मुश्तरिक है, उसकी भी काफी डिवोर्सेस हो चुकी है। ओके। वो इतने खराटे लिया करता था कि उसकी बीवी ने उसके लिए एक अलहदा कमरा बनाया था रात को सोने के लिए, और उस कमरे का नाम रखा गया था सैनिटोरियम। बकायदा जो है ना वो खराटों के ऊपर, उनको स्नोर कहते हैं ना, स्नोटोरियम जोन है उसका, स्पेशली नाम रखा गया। इसके अलावा हमारे बड़े बड़े जो मतलब भाईजान तुसी हो, जिहड़ा एक साडा बॉक्सर सी खराटे बहुत मार मैं नहीं। हां जी सर जी, लेकिन एक ऐसा अमल है जिदे ते साडी कोई ताकत ही नहीं है, जागदे हो ये तो रोक लिए अपने आप नु सुते हुण सानू भी पता। कमरा लैदा कर लो अपना, दूर किते बना लो कमरा, भी बहुत खराटे मारदा सी। अच्छा ये तो छड्डवे मारन लग पैंदा सी ना। आहो ये ताजी जागदा भी मारदा रहंदा। आहो खड़का मिला वो सो के नहीं, इन्ने खराटे मारदा सी इहदे घरदिआं ने इहनू सोंड लवाती, उस सिलेंसर टैप हो गया सीधा मार जाए, उन्होंने वड्डी सोंड लवा के रोशन दादा ने मार दित्ते। पता करो वजदे क्यों आ, मतलब की होंदा हुण देखो ना, 20-22-25-30 साल तक जिहड़ा बंदा हुंदा ना जवान, ओहदे नहीं वजदे खराटे, नहीं बचते, नहीं बहुत घट घट, मेरे नहीं सी वजदे हुंदे खराटे, मतलब बिल्कुल ही जी, ये जो तो एज थोड़ी ज्यादा होंगी ना उदो शुरू हुंदा काम। लेकिन आपके अब तो माशाल्लाह बहुत बावा मेरे, ओ हो हो, इस टाइम तो मैं पहले कह देना था, मैं तेरे को कहा नहीं वीरे पता कि बाहर चल जा। हाँ मतलब मेरे बच्चों ने अगर चेक करना है ना कि जानी अंकल सो रहे हैं कि नहीं, तो वो बेडरूम के पास जाके सिर्फ खड़े होके कहते थे बाबा नहीं सो रहे। ये वाला निजाम भाई का बहुत भाई, अल्लाह की कसम बहुत माड़ा निजाम। मैं कहना वो लाला नहीं दुबई वाला अपना लाला उस्ताद जी, मेरे उस्ताद होने ने खराटिया च। अच्छा जी दो अच्छा जी फाइनल उस्ताद जी, तुसी हिसाब लाओ आईफोन दी हैंड फ्री ला के इंग्लिश फिल्म ला के आवाज फुल कीती मैं, ते बैकग्राउंड चलते फिल्म भी माहौल आई जिते टैप तो फिर टैप आ रही बात, मैं पागल होया फिर सत्त बजे सवेर दे मैं ठोड मारिया लाले नूं, मैं कहा लाला तेरे भरा दे फोन आ रहे हैं, मेरा हाल उन्हूं कोई एमरजेंसी है जा। इन्ने खराटे दी आवाज सी फिल्म चो हीरो कहिंदा यार इक मिंट रुकियो जरा, ऐ कीदी आवाज आ रही, आवाज कीदी हुण जदों लाला रुक फिर टेक कीती। आहो ओ गाना इन्ना ते ही बणिया मैं नचा खराटे मार के। आहो नहीं उन्हां दी उच्ची होनी उस्ताद जी, जिहड़ा उन्हां तों पता चल गया उन्हां दा, उस्ताद जी दे मैं सुणे बहुत थल्ले वाले चिट्टे सोड़ते हुंदे आ पहले सफेद तो। हाँ जी उस्ताद जी का बेहतरीन हल वा, जो इंसान थकावट फील करता ना इंसान का पेट फुलिया हुंदा, पेट ना कनेक्शन ना सर दा, हल ये वा कि तुसी सोना वा हल्का जा मुंह खोल के सोना वा। ओ भाई नहीं फिर तो, ओ यार नहीं ये दा मुंह खोलना बंद करना नहीं लगेगा। एक हल है जो बंदा खराटा ले रहा हो ना, आप कोशिश करें कि उसकी करवट चेंज कर दे, मुद्दा कर दो मुद्दा नहीं मतलब जो भी उसकी डायमेंशन है ना, अगर वो राइट कवर पे सोया सिर्फ 3 मिनट काटदा उस बफे उठ एग्जैक्टली ओथे धार बज जंदी है, लाटो ते नहीं बजदी। ਸਾਡੀ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਸੱਜਣਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਚੌਂਕੜੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸੋਨਾ। ਚੌਂਕੜੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸੌਂਦੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਆ ਲਾ ਕੇ, ਇਹ ਕਰਾਟੇ ਮਾਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਦੁੱਧ ਵੀ ਸੁੱਟ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ, ਬੱਚੇ ਸਿੱਟਦੇ। ਇਹ ਕਰਾਟੇ ਇੰਨੇ ਮਾਰਦਾ ਸੀ ਇਹਦੇ ਕਮਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਇੰਜ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਅੰਦਰ ਲਾਲ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲੀ ਗੇਮ ਖੇਡਣ ਦੇ। ਤਾਂ ਜੀ ਦਾੜੀ ਚਿੱਟੀ ਹੋਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਰਾਟੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਦੁੱਧ ਸਿੱਟ ਸਿੱਟ ਕੇ उसकी भी एक कमजोरी थी, खराटे बहुत माड़े मारता से। उसकी जो बिल्ली थी ना वो अक्सर डर जाया करती थी उसके खराटों से, जनरली हिटलर भी मारता यार सही गल, जनरली हिटलर बहुत खराटे मारता था। फिर नेपोलियन, आप लोगों ने फिल्म भी देखी, आपने तो मुझे दिखाई है उस दिन फिल्म नेपोलियन के ऊपर। पाजी नेपोलियन कौन सी? लो नेपोलियन एक वॉरियर था। अच्छा जंगजू, जंगजू उसका बेस्ट तरीका ये था कि वो ना दुश्मन से लड़ने के लिए उसका बेस्ट सोल ये था कि वो ये करता था, चाल थी उसकी कि वो ना खंदक खोद देता था, दुश्मन उसको फॉलो करते थे
वो खुद साइड से होकर निकल जाती थी उसकी फौज, और वो जो दुश्मन है ना सारे वो खंदक निकल। क्या बात है। ये नाम हुआ नेपोलियन, लेकिन वो भी खराटे लेता था आपकी तरह। हाँ, तो ये खराटियां का की जंग जू के नाल सिपा सलार ना या हिटलर ना या टॉम क्रूज ना हलाकू खान, हलाकू खान सेम केस। चलो आलो बाजी तो सार जी सानू केड़े पता है जेड़ा मर्जी कही जे असी हूं हूं करे। नहीं नहीं ये ता होएगा कोई नहीं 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 हमने इसकी रिसर्च की है बकायदा। ये खराटियां ते रिसर्च करदे रहे हो कोई अच्छा कोई बड़ा दुनिया ते काम करो यार। छोटी गल है हिटलर खराटे मार रहे वड्डे बंदे ही मार रहे सारे ते लोकां दे खराटे मार रहे है। छोटी गल है ते इस तो वड्डी केड़ा न्यूज़ होनी है। नहीं नहीं न्यूज ठीक है लेकिन ये ऐप जो जी लोगों के ऐप वे वे उन्होंने काम किए तस्वीर आ रहे खराटे मार दे आहो मैं सानू कोई याद दसो यार। नहीं ये भी तो एक हकीकत है ना। हाँ जी उस्ताद जी को तहकीक दसन भी यार भी अगला बंदा केड़ा चांते जान दिया वा अगो की हिसाब का। नहीं नहीं यार मेरी गल सुन ना सारे कर रहे डिस्कस यार ये अभी कोई खराटे जड़े ना भाजी कौन कौन खराटे मारदा और उतना की तरह नुकसान होया जरा दस दियो ये जरा कमेंट्स में जरूर बताइएगा जितनी भी आपकी ऑडियंस है ना। खराटे अगर किसी ने ये पता ना कि खराटे लॉजिक की है खराटे की कोई अगर कोई डॉक्टर टाइप साडा भरा हो भी सानू दसे लाजमी कि भी खराटे जो हैं ये ऐसा होता है नाक की ऐसे गदूदों के ऐसे ऐसे करके जब वो ऐसे हो जाता है एज के साथ वो सुराख तंग हो जाते हैं तो सांस आप ज्यादा खींचते हैं तो उस वजह से फिर खराटे ये इस तरह में दस रहा। ये साइनस के साथ भी इशू होता है जिनको सांस का इशू नहीं होता। हाँ नाक का जिनको इशूज होता है। अच्छा कई तो एक लह तो मार देना कई बिच बिच उन्होंने लह नहीं ठीक होती मार देना सीधा हो गया चढ़ती घटती बंदा ताई टैप है ना उन्होंने टैंपो च नहीं रह जाता ना अजीब जहां का हिसाब होता वह अवाजारी होती भी एक टैंपो चल रही है बंद पता हूं आवाज आनी हूं आवाज आनी रच ना वो टिकट नहीं देंगे सुनने वाले भी कई बच्चे इतनी आवाज भी करते बहुत बहुत नैश कर कई बीच में विसल करते हाँ वो भी था आपकी सर हाँ नहीं वो मैनू नहीं होता वो नहीं बजन एक ना साझे सारे खराटा मार के एंड फिर एक माड़ी जी फूक आती खराटे मारदा सुबह बिल्ली ए मुंह दे हाथ रखे उ बिल्ली है करके खराटे मारदा बिल्ली ए कमरे च कह दी रात नूं खराटे मारदा दिने चपला मार नहीं नहीं मैं अक्सर पता करदा ना के कोई बंदा खराटे ला देना मैं पता सुता मैं नक बंद कर देना। हाँ जी वो पता करता तो मैं नाल ही छड़ करना चार मिनट सुकून हो जाता इन्ने खराटे मारता से सवेरे उठ के पहले खराटे दी लाशा बाहर करता हाँ बस भी इन्ने खराटे मारता से अबे ने गुस्से मूँह तो सराहना रखता सराहना भी खराटे ता जा सराहना जो कहते ना तो सराहना बिचो इंज कुप पे जो कहते ना तो ता जाता खराटे सराहना भी उपर जा रहा है जो अंदर सह खिंच रहे दरियाना बिचो करके इंज अंदर भी जा रहे हैं। अच्छा उस्ताद जी कई बाबे ना जो तो सौंदे ना तो बोले इदा हिलदे जां नेरी तरपाल नहीं हिलदी पप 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 ये एज फैक्टर एज फैक्टर यार की बकवास है यार मसल्स कमजोर हो जाते हैं ना। फिर चाचा जी उस्ताद जी अल्लाह नु सही देवे दंद है नहीं के हुण मुंह खीसा टाइप आ बिल्कुल खाली जिहा विच विच झोली जिहड़ी पते जो खा ऐ करदे ते ऐ लगदा हुंदा कि यार पता नहीं कि दरी कट्टी हो गई पूरा ना दरी कट्टी हो गई। अच्छा मैं इन्ना यकीन है सारी हसीब भाई भी खराटे मारते होने हाँ तो फिर मैं तब मारता हूँ जब मैं सोया ना हूं प्रॉपर। अच्छा लोग खराटे ने चुगलियां करी जाने अपने खराटे सेव किए हैं यार ये एक सकिंट च सौंदा ही हाँ गल करता करता इंज होंदा वा बाद देखो तो अच्छा लेकिन ये जरा थोड़ा ना इधर टेंपो ते वॉल्यूम स्लो होंदा इधर स्लो है हाँ ये सौ के मुड़ के उसी गल तो आना वा सुते हाँ हाँ मुझे पता है आगे रास्ता ही है फिर खराटिया भी मारा मारा धुआं निकल इसका बेहतरीन हल ये है कि जिस तरह आपको प्रॉब्लम है ना खराटों की ये लिटरली आपने ट्राई करना है ये आपकी जो पाँव की चीची होती है ना जो शॉर्ट फिंगर होती है उसके साथ आपने जो आखिरी दो उंगलियां है ना उनको बांध देना है
यानी कि किसी धागे से बांध दें वो मेरे मौला, किसी कपड़े से बांध दें और उससे ये होगा कि आपका ना सबकॉन्शियस में ये रहेगा कि आपका पाँव बंधा हुआ है और उससे आपका ध्यान डाइवर्ट हो जाता है। कहते हैं खराटे रह जान तो सवेर दो उंगलियां खून रुकन दे तो सूजिया हो सुबह उठ के रोज पांच झूठे लिया करने खराटा नहीं आया झूठे लेंदे रोज ही पांच लिया झूठे लाजमी सारी सीरम एक मिलता वा सीरम और दो कतरे पौने सौन तो पहले हाँ है इधर मैं करूँगा तो यार वो साइनस के लिए जानू और साइनस का दे लिए पानी साइनस नहीं साइनस नहीं हाँ। सही कहने हैं मीठा भी ताजी इधर देख होर भी है ए, मीठे कहने गोद लेनी है वो बकरी दी पूछल ते सारी डोल देनी क्या डोल बकरी दी पूछल नहीं होती उते वो गूंद सारी डोल देनी गोली नहीं लैनी दस चावा पी जानी सारा भी दिमाग खराब करने अच्छा ये जो पेन किलर है मोस्टली आपके सर प्लेटफॉर्म से जो पेन किलर बहुत लोग खाते हैं आपको पता है कितने नुकसान दे नुकसान दे देना खा के पेन सही हो जाती सर नहीं आप अपने आप का वो देखें कि वो सिम्टम्स क्या है इसके से आपको पेन हो रही है ठीक है ये जो पेन किलर आप खाते हैं ना सीरियसली जानी साहब मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे जी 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 ये किडनीज के लिए बहुत नुकसान हाँ अच्छा जी सर डिस्प्रीन कहते हैं कोई गल नहीं यार कितने हफ्ते के खा किडनी के कितने हो जाएगी नुकसान दे किडनी को हो जाएगी ये सर बायोलॉजिकली ये इंसान के बस में नहीं है खराटे मारना या इसको हाँ, ना मारना एग्जैक्टली exactly. ठीक है आप एवी उस्ताद साहब के नहीं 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 ये बहुत सारी चीजें ने जो मारनी है इंसान दे बस च नहीं है खराटे हो गए छेक हो गई अबासी लेनी हां जी ठीक है चवल मारनी कई वो भी कई बंदे मार देते हैं हां जी नहीं आप चीख मारते हैं आपको पता है आपका सांस एक सेकंड के लिए रुक जाता है पाजी सेकंड तो नहीं कहते हैं छींक मारने के बाद हम कहते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं भला इसलिए कि जब आप छींक मारते हैं ना कभी भी अखां खोल के तुम छींक नहीं मार सकते तड़ियां अखां हार्ड बॉडी का पूरा सिस्टम वो बंद हो जाता बंद होकर छींक तो बाद दोबारा चलता दोबारा चलन की वजह तो तुम रब का शुक्र अदा कर दे अल्लाह तेरा शुक्र यह लॉजिक है छींक तो बाद शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहन दी मेरे दोस्त हवा मेरी टीम सारी ऑडियंस मैं माफी कहने मांग के जाना चाहिए वो उत्थे सारे वास्ते दुआ करांगा अल्लाह के घर में चलना अल्लाह ताली जात ने मैं बुलाया आका जी के घर चलना आका जी ने मैं बुलाया यही है कि अपने नेक अमाल जो अगे तो करने हैं पिछली जी गलतियां गुस्ताखियां हुई उन्होंने माफी मंगागा बहरहाल मैं जिन्हें तेरे को गलतियां ज्यादा किस तेन लगता है एज हुई बचपन च या जो तू जवान हो उदो उस्ताद जी होश संभाल तो पहले पहले ज्यादा हुई ज्यादा हुई बाद चो होना मेरे हिसाब बाद चो होना संभालने तो पहले तो हर बंदा ही गलती कर मासूमियत की माफी भी होती है उदो तो तेन तो पता नहीं तू तो बच्चा सी जवान हो गया उदो जो तू किया गलतियां ने उस तो पहले तेरी कदी गलती बाहर बच्चा हों लोड होंगी यार मेनू आ चीज मिल जाए थोड़ी जी आ चीज साजी वड्डा होके ते इनू पता चलिया के ए मेरी गलती नहीं सी अच्छा यार मेनू ये दसो तुसी आबे जमजम ते एक समझ आउंदी है कि भी उथो लियाना चाहिए क्योंकि उथे हुंदा उथो ही लियाना ਇੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇੱਥੋਂ ਮਿਲਦਾ ਵੀ ਆ ਮੌਲ ਤੋਂ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਡਾਊਟ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਕੁਝ ਉਹ ਲੈ ਆਉਣਾ ਖਜੂਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਕੋ ਚਾਰ ਚਾਰ ਤੋੜੇ ਚੁੱਕੀ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਖਜੂਰ ਤੇ ਖਜੂਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਲਓ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਲਓ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਲੌਜਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵਾਂ ਕੀ ਖਜੂਰ ਖਾਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਲੱਗ ਬਾਤ ਹੈ ਉਹ ਅੱਛੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਆਪ ਲਾ ਸਕਦੇ ਜੀ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇਸਕੀ ਜੋ ਇਸਕਾ ਜੋ ਹੈ ਸਾਰਾ ਬੇਸ खजूर की तो वैसे नहीं है ना कोई खजूर तो खजूर है ना वहां की हाँ ये अच्छी मिलेगी या ये मिलेगा लेकिन अच्छी इतों भी मिल जाती हाँ, लेकिन महंगी बहुत लेकिन उतो लोग भी किलो खजूर लै आते हैं हाँ है ना तो आप कितने लेके आएंगे मैं ऐसे ऐसे अज ही वेखे सोना कराची उतर के 300 लीटर आबे जमजम उतो टूटी तो भर लेंगे ना यार हाँ जी 5 किलो खजूर भी ले जी सर हाँ जी यार उतो हूँ 10 किलो होना हाँ तो इतने हूँ 75,000 खाण वादा
जमजम का मतलब ठहर जा इसका उसका लफ्ज़ रुक जा ठहर जा कहते मैं ना मैं जवाद वसीम साहब ते उन्हां दी अहलिया ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨਾ ਇੱਕ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਰਬੀ ਡਰਾਈਵਰ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅਰਬੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਨਾ ਜਵਾਬ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਬਾਹਰ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹ ਡਰਾਈਵਰ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗੱਡੀ ਤੋਰੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਭਾਅ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕੋ ਜ਼ਰਾ ਹਾਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਭਾਅ ਜੀ ਬਾਹਰ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਵੀ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਬਾਹਰ ਆ ਉਹਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੋਰ ਤੋਰੀ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਜ਼ਮ ਜ਼ਮ ਠਹਿਰ ਜਾ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਟੂਰ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦਿਆਂ ਹੁਣ ਵੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀਟ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ 10 ਸ਼ੋਅ ਪੂਰੇ 12 ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਚੱਲੀ ਜਾਣੇ ਵੇਖੀ ਜਾਣੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਸਹੀ ਬਾਕੂ ਦਾ ਕੀ ਬਣਿਆ ਬਾਕੂ ਫਰਵਰੀ 'ਚ ਯਾਰ ਉਹ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਬਾਕੂ ਆਹੋ ਯਾਰ ਬਾਕੂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਅਲੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪੂਰੀ ਕੋਟੇਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਫਾਈਨਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਔਰ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਭੈਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਦਾ ਮਸਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਕਰ ਲਓ ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਲੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਰ ਲਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਫਰਵਰੀ 'ਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਤੂੰ 10-15 ਦਿਨ 20 ਦਿਨ ਅੱਗੇ ਕਰ ਲਾ ਹਾਂ ਮਾਰਚ 'ਚ ਕਰ ਲਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਨਾਲੇ ਮੌਸਮ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ ਹਾਂ ਬਾਕੂ ਬਹੁਤ ਬਰਫਬਾਰੀ ਪੈਣ ਤੇ ਤੂੰ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਵੀ ਤੂੰ ਉੱਥੋਂ 21 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਬਾਕੂ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸਾਜੀ ਕਿਉਂ ਲਓ ਠੀਕ ਠੀਕ ਦੱਸੋ ਜੀ ਆਪ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਕਿਤੇ ਨੀ ਗਏ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਸਾਊਦੀਆ ਚੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਐਸੇ ਐਸੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਦੇਣਗੇ ਸਹੀ ਗੱਲ ਇਹ ਨਾ ਮਤਲਬ ਐਵੇਂ ਕਹਿਣਗੇ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਨਾ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਰੱਖ ਲਈ ਪੈਨਾਡੋਲ ਦਾ ਪਤਾ ਲੈ ਕੇ ਰੱਖ ਲਈ ਉੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਭਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ ਯਾਨੀ ਆਪ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਗਏ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਤੇ ਉਹ ਚੌਥੀ ਵਾਰੀ ਚੱਲਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹੀ ਜਾਣਗੇ ਕੰਬਲ ਕੋ ਰੱਖ ਲਈ ਉੱਥੇ ਭਾਵੇਂ ਸਰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਇੰਨੀ ਲੇਕਿਨ ਕੰਬਲ ਆਪਣਾ ਰੱਖ ਲਈ ਹੋਟਲਾਂ ਦੇ ਕੰਬਲ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਜਿਉਂ ਬਾਣਗੇ ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਨਾਲ ਹੁਣ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਪੂਰਾ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਇੱਥੇ ਇੱਦਾਂ ਹੈ ਪੈਕੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਮਰੇ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ ਲੈ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਇਹ ਹੋਸਟਸ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਖਾ ਆਪ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਜਹਾਜ਼ ਨੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਨਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਣਾ ਬਸ ਉਹ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਲੈਣੀ ਉਹਨੇ ਉਹੀ ਸੁਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਦਾਂ ਹੀ ਆਹ ਬੈਠਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ ਉਹ ਹੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਨਾ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਉਸਤਾਜੀ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ 15-20 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਉਮਰਾਂ ਕੀਤਾ ਵਾ ਉਹ ਹੁਣ ਅੰਮੀ ਜੀ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਤਵਾ ਵੀ ਰੱਖਣਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵਿੱਚ ਹਾਂਡੀ ਰੋਟੀ ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੰਮੀ ਜਾਨ ਆਪਾਂ ਹੋਟਲ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਵਾ ਤੇ ਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਉੱਥੇ ਲੱਭੇਗੀ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨੀ ਤੇ 5-7 ਕਿਲੋ ਦਾਣਾ ਕਬੂਤਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਵੀ ਰਖਾਤਾ ਵਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੰਮੀ ਉੱਥੋਂ ਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਲੱਭ ਜਾਂਦੀ ਆ ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਹੀ ਨੀ ਇਸਤਰੀ ਵੀ ਸੁਣੀ ਜਾਓ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਹ ਸਾਦਗੀ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਯਾਰ ਚਾਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਸਾਜੀ ਉਹ ਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲੱਭਦੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਰਿਆਲ ਦੇਣੇ ਹਰ ਭਾਜਨ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲਦੀ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫੂਡ ਮਿਲਦਾ ਉੱਥੇ ਦਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਮਤਲਬ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਓਕੇ ਤੱਕ ਮਿਲਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨੋਗੇ KFC ਮੈਕਡੋਨਲ ਨਾਰਮਲ ਹੋਟਲ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਢਾਬੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲਦੀ ਉੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਹਰ ਮੁਲਕ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਆ ਸਿਰਫ ਸਾਊਦੀਆ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਸ਼ ਦੀ ਦਾਲ ਲੱਭੇਗੀ ਭੈਣ ਜੈਨ ਹਾਂਜੀ ਲਓ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਐਸੇ ਹੀ ਬਿਲਕੁਲ ਐਸੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਡੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਮਾਜੀ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਵੇ ਮੈਂ 24 ਘੰਟੇ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਬੈਠਿਆ ਥੜੇ 'ਤੇ ਦੇਖਦਾ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀਤੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬੁਰਖਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਧਰੋਂ ਤੇ ਹਰ ਟਾਈਮ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਬੁਰਖੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਖਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ 1-1.5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਾਉਣਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਪਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਨਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਈਓ ਜਾਓ ਨਾ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ
यूके या किसी से मुल्क उदो लोगों की यह डिमांड होंगी तवक्को होंगी भी मतलब उन्होंने डिमांड होती साढ़े हाथ जॉगर लै यूके चो ना इदा करी परफ्यूम लै या तू कोई जर्सी स्वैटर लै या उतो मतलब बच्चों से चॉकलेट लै सऊदी अरब जो तुम जाते हैं ना उदो इदा की डिमांड बनती नहीं क्योंकि उदो तुम अल्लाह के घर जा रहे हो अपने काम से वापसी तो खजूर से पानी होंगे टोपी हो जाती है तस्बी हो जाती है यानी पैकेज एक बनाने अक्सर लोग पानी खजूर तस्बी टोपी या एक ज्यादा अगर कोई अपने करीबी ने तो नहीं तो छोटा छोटा वा यह होंगे वा या बहुत कोई कहेगा ना कहेगा यार उतो अतर लाई कोई सऊदी अरब अतर लाई हूँ मैं एक नया दोस्त न उहद मेरा उगा दोस्त मैं यार उतो कोई ऊद टैप भेज जरा कोई छे सत अठ घंटे जाए ना उन्हें पाए फिर एक मैं तस्वीर भेजी उन्हें कहा जी ए मैं करबी न पूछे वा उस अरबी ने फाइनल ऐ दस्या मैं उन्हें कहा जी ए पूरे साडे सऊदी अरब च ए फाइनल चीज कौन सा था पता नहीं उसने तस्वीर भी भेजी है मुझे हूद मैं लेके उन्हें कहा जी ए फाइनल चीज क्या लेके आई है हूद हूद नहीं ऊद नहीं नहीं ऊद था वो और वो दूसरा ना वो 560 डॉलर का वा ते नहीं वो अरबी को मैं फाड़ के ले आऊंगा तुसी तुसी क्या हुआ ना यानी कि उसको मैं फाड़ ले मैं क्या वो बहुत जिक्र किया खाली बोतल भी मेरे को पई मैं दुबईयों लिया ऊद अच्छा मेरे एक दोस्त ने लैके दिता लभ्या ही नहीं दोबारा कोई नाम नहीं और कोरोना में ना वो बंद ही हो गया नहीं उसकी बोतल पड़ी हुई है लेकिन वो मिला ही नहीं मैं पूरा दुबई फोल मारिया उन्होंने कहा जी कोरोना दे विच ना टोटल फर्म ही बंद हो गई आप मुझे दीजिएगा बोतल हाँ मैं ट्राई करूंगा ठीक है ब्लीच भरा लगे क्या करा भाई तौबा दा मुकाम सी मैं जिस महफल च गया ना बस उत्थे लोगों ने एक दूजे ने पूछा यार किन्ने लाया की है बोतल नहीं थी ट्रांसपेरेंट नहीं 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 सिंपल इतनी सी बोतल थी कमाल तुसी तो डलेशिया लंदे हो छड्डो परे तुसी डलेशिया रावला इन्हें साबण ही रखा ओदी स्मेल दूर तक कैपरी टैप ये तो ना आगे निकले लोग दूर ही कहने लग पे तिब्बत अगरबत्तियां होंदियां ने पाए ने को मिलदा वो जेड़ा एडा घर दे विच तुसी रख दो बाल के उत्ते पूरे घर च निजाम वो भी अरब च मिलदा अरबी भला किदां लाउंदे ने परफ्यूम वो लकड़ जी लैंदे ने ਪਾਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੋਗਾ ਸ਼ਾਇਨੀ ਉਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਟੋਪ ਟੋਪ ਟੈਪ ਕੰਧੂਰਾ ਕੰਧੂਰਾ ਉਹ ਕੰਧੂਰਾ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਉਹ ਥੱਲੇ ਉਹ ਅੰਗੀਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੰਧੂਰਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੰਜ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਮਿੰਟ ਦੋ ਮਿੰਟ ਲਈ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਚੜਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਾਣ ਉਹ ਤਾਂ ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਐਸਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਆ ਖੂਦ ਦੀ ਲੱਕੜ ਹੁੰਦੀ ਉਸਤਾ ਜੀ ਆ ਉਹ ਹੀ ਊਦ ਓਏ ਊਦ ਨਹੀਂ ਊਦ ਓਏ ਊਦ ਤਾਂ ਜੀ ਇਹਨੇ ਵੀ ਇਦਾਂ ਕੀਤਾ ਕੱਲ ਚੂਹੇ ਚੂਹੇ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਕਹਿੰਦਾ ਚੂਹੇ ਵੜਨ ਵਾਲਾ ਬਣਿਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਚੂਹੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਮੈਂ ਹੁਦ ਹੁਦ ਚੂਹਾ ਵੀ ਫੜ छोटा लॉरी पंप कहता भी पढ़ लई यार बंदा मैं देखिया उस्ताद तो बहुत वायरल होया पे ठीक है उस्ताद जी चलो यार जो भी अपना एक सिस्टम है ना शुएब मलिक साहब माशाल्लाह शुएब मलिक साहब विक रहे हैं मेरे ना तो छड़ दे मैं गिणदा ही नहीं कितने ज्यादती ज्यादती केड़ी मेरे ना मैं ये देख रहा मैनू यह दुख हुंदा यार जो तुहाडे कोल टैलेंट नहीं है कंटेंट नहीं है तुसीं होर काम कर लो हजारां चैनल ऐसे बने ने जिहड़े सिर्फ ये वेच रहे ने किहदी इज्जत वेचनी किहदे घर दे हालात वेचने आ किहदी तलाक वेचनी है किहदा विआह वेचना वा किहदी लड़ाई वेचनी है ठीक है जी ते बस ऐ लब लब के ते यार जो तो तुहाडे कोल नहीं हुंदा तुसीं कोई होर काम कर लो कोई होर काम कर लो या तुसीं अपने सिर ते खेलो जिहड़ा खेलना तुसीं ठीक है डिजिटल जुलम आए हाँ जी जुलम दे जुमरे च आंदे मतलब यार की मैनूं नहीं समझ आ रही कि की गेम है यार तुहाडे कोल नहीं हुंदा तुसीं छड्ड दिओ कोई होर काम कर लो कि यार असीं क्यों किसे वी किसे नूं ओह जो मर्जी आ चंगा माड़ा बंदा हुण शुएब मलिक साहब फड़े गए ने
अच्छा उन्हें नहीं चंगी, अच्छा मैं तुहानू दसदा सर, ए जिन्ने भी ने ना वो बंदे जिहड़े इस टाइम कर रहे ने, उन्हां दे मोबाइल सिर्फ फड़ के पासवर्ड खिला के मोबाइल चैक कर लो, तुहानू सुरत आ जाएगी जी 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 कि किन्ने किन्ने को बीबे ने एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स। मैं कहना तुहानू तबीयत सैट हो जाएगी, ऐसे ही एग्जैक्टली ऐसे ऐसे मैसेज होणगे कुड़ियां दे दूजे तीजे दे तस्वीरां सेंड होईयां होणगियां, पागल हो जाओगे तुसीं। ए जिहड़े उस तों बाद यूट्यूब ते मतलब जज बणे हुंदे ने, इन्ने दो भरा आप च लड़ाते, मैं कहा इह कहिंदा वीडियो अपलोड करनी कोई है ही नहीं, बड़े सहाफियों ने वीलॉग्स किए हैं और मैं हैरान हूँ उनके आम वीलॉग जाते हैं 50-60 हज़ार व्यूज के ऊपर, मतलब मैं नाम नहीं ले रहा, आप ही के यहाँ शहर के हैं, बड़े सीनियर सहाफी हैं, उन्होंने उसके ऊपर अपना तजिया दे दिया। जरूरत नहीं है आपको, आपको क्या बताओगे क्या मामला हुए कहाँ पे उनकी अनबन हुई। कंटेंट बनाते हो? मैं इंटरव्यूस बेस्ड है, इंटरव्यू फिल्मा जाना चाहिए था सीब भाई, तनु सीब यार फरसीब नु एक फिल्म करिए, सीब नु बनाइए विलन, काली ऐनक ला के टिंड चमका के, सही गल साजी, इनु साजी विलन बने है, बहुत जालिम बने है, दुनिया पाइना हो हम कर रहे हैं ना उसी पे काम कर रहे हैं, ताडे नाल मैं आवांगा देखियो रोल पूरा नाल मैं कमा के आओ, एक हुंदा नहीं विलन ही तो अजीब जा कर देना कार्टून, नहीं नहीं उस्ताद जी इनु शुरू च ही मरवा देंगे आपा, पहली फाइट च ही मर जाएगा वो कल्ला रह जाएगा, जेडी फिल्म च तू आ ना उस च मैं शुरू च ही मर जांगा। पूरा रोल करांगा मेरे डायलॉग हो वड्डे, अच्छा तू आप दस दे वड्डे भला शुरू जी मरवा दे डायलॉग वड्डे हो, चल तू डायलॉग बोल बॉस, हम अचानक वहां पे गए, आगे से एकदम दुश्मन आ गए, उनके साथ हमारी लड़ाई शुरू हो गई, 4 बंदे उनके मर गए, 3 हमारे मर गए, बड़ी मुश्किल से हम जान बचा के आए हैं, पूरा बोल ताजी एक डायलॉग यही कह रहे ताजी, इतना मैनू तो याद ही नहीं, टाइम लेके कर लेना सोच बना। बॉस हम उधर गए, वहां से अचानक आगे से दुश्मन आ गए, आगे बस इतने चल के बॉस अपन उधर गए, अपन कहने गए इंडियन इंडियन चल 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 हां जी, बॉस अपन उधर गए अचानक उधर दुश्मन लोग आ गए, तो फिर लफड़ा बैठ के चाय पीती, ताजी चाय नहीं लफड़ा दूर गया ओ बास बास या बास बास दुश्मन ने किया ताजी भाई, हम अचानक जा रहे थे आग सामने से दुश्मन आ गए, हां जी ठीक है, फायरिंग शुरू हो गई, 4 आदमी उनके मर गए, 2 हमारे मर गए, 2 मर गए, चल आप ही पकड़ कैमरा पकड़ो, नहीं सही भाई कैमरा फरा कसम बंगाली अचानक से उधर लफड़ा हो गया, अच्छा तो फिर हपड़ा दफड़ी हो गई, क्या हो गई क्या हो गई, हपड़ा दफड़ी दफड़ी हो गई। मैं सुनिया 4 बंदे भी मर गए, उन्होंने 2 ताड़े भी मरे ने, किला मैं ही यार सुन अच्छी तरह सुन, पहले बॉस हम जा रहे थे, हम जा सामने आगे से सामने दुश्मन आ गए, बॉस हम जा रहे थे आगे से एकदम दुश्मन आ गए, हमारी वहां पे लड़ाई शुरू हो गई, फायरिंग शुरू हो गई, 4 लोग उनके मर गए, 2 हमारे मर गए, कैमरा एक्शन। बॉस हम अचानक उधर 4 लोग गए, 2 उनके मर गए, 2 हमारे मर गए, तो उधर हम जा रहे थे, उधर से 4 वो आए, 4 उनके मर गए, 2 हमारे मर गए, बॉस फायरिंग नहीं हुई, फायरिंग हुई कब उधर ही बॉस फायरिंग हुई, फिर 2-4 मरने के बाद, हाँ जी नहीं बॉस हम उधर गए ना, 4 उनके थे, 2 हमारे मर गए, 4 उनके मर गए, फायरिंग हुई, बाद में फायरिंग हुई, हाँ जी हपरा दफरी शुरू होगी, फिर
जान तुम्हें पता है मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है। मैं जिस रास्ते पे चल पड़ा हूँ इस रास्ते में सिर्फ मौत है। जान मुझे पता है, जान मेरी गाल सुन, जान तुम्हें पता है मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है, क्योंकि मैं जिस रास्ते पे चल पड़ा हूं उस रास्ते पे सिर्फ मौत है। कैमरा ए एक्शन। जान तुम्हें पता है कि मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूं उस रास्ते पे सिर्फ मौत है। अच्छा, तो मैं तुम्हें बहुत चाहता हूं। ओके, तो इसलिए अरेंज मैरिज कर लेते। अरेंज मैरिज कर लेते। भाग के शादी करनी थी भाई, भाग के नहीं करनी, जान छुड़ानी। उसे कहना कि ये मैं कभी भी मर सकता हूँ। हाँ। तुम मेरी जिंदगी से चली जाओ। मैंने सारा तो समझाया। भाजी ब्याह रेंज आ गया, कसम से चलो दोबारा। अच्छा, ये मैरिज ना, मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है, तो अरेंज मैरिज मैरिज कर लेते। चलो दोबारा से। जान कैसी हो? अल्लाह का शुक्र। पूछना जान, तुम्हें पता है मैं जिस रास्ते पे चल पड़ा हूँ इस रास्ते पे सिर्फ मौत है। अच्छा, तो इसलिए अरेंज मैरिज कर लेते। वो अगली की लाइन सी, सॉरी सॉरी कट। मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो, मेरी जिंदगी कभी भी खत्म। ये लाइन तो पूरी है, ये पहली लाइन। अच्छा चलो। जान हाउ आर यू? आई एम फाइन। जान तुम्हें पता है मैं जिस रास्ते जान मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है। चलो पैर की डब्बी ला लो कैमरे की। चल जान, कैमरे तो थोड़ी ग्लास नहीं लाया कर, खुशकी कैमरे तो हुई तेरे। चल हेलो जान। हाँ जानू, कैसे? अल्लाह का शुक्र, तुम सुनाओ। जान तुम्हें पता है मैं जिस रास्ते, और मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है। ओके टेक केयर। मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है, जिस रास्ते पे मैं चल पड़ा उस रास्ते पे सिर्फ मौत है। एक्शन। रील थोड़ी रह गई, ओके कर दे। एक्शन। पहली रस्ते वाली लाइन सी ना, मेरी जिंदगी कहीं भी खत्म। लो जी, एदी फिल्म का पहले रस्ते वाली लाइन सी। आओ जी। हां जी, हां जी, जिंदगी वाली के रस्ते वाली दो लेना, ये नहीं कंफर्म होंदे आ पहली केरी। चलो चलो जी। जान मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है, मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूँ इस रास्ते में मौत है, तो कैसी हुआ? कट बेटा, जब जितना डायलॉग बोला उतना ही बोलना है, एक्स्ट्रा नहीं बोलना। और आप इतने एक्साइटेड क्यों हैं? और इतना आप एक्साइटेड करें, जहां मेरी जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है, क्या बात कर रहे हैं? ओके मैं दुखी। जी दोबारा जरा पूरा, फाइनल टेक। कैमरा लाइट एक्शन। जान तुम्हें पता है मेरी जिंदगी खत्म हो सकती है, चार लोग उनके थे, दो हमारे थे, हम उधर गए, वो सामने आए, फिर फायरिंग शुरू हो गई, मैं जिस रास्ते पे चल पा रहा हूँ उधर मौत है, दो चार उनके थे, दो हमारे मर गए, तीन उनके मर गए, और मेरी जिंदगी कभी भी खत्म। इन्हें जो एक दे पाओ ना सही हूं। खड़ा वा। हाँ जी। ते इनु परेशान आते, तुझे कहना के भाई तेरे लिए अपन जान भी दे सकता है, घबराने का नहीं है। ओके। चल जरा पूरे एक्शन ना,
करो कैमरा चलो चलो ओके करो एक्शन चलो एक्शन एक्शन की से दोबारा ले करो कैमरा करो भाई मैं तेरे साथ हूं भाई। हाँ जी भाई। तेरे लिए अपन कुछ भी कर सकता है, घबराने का नहीं है, टेंशन नहीं लेने का भाई की टेंशन नहीं लेने भाई, टेंशन नहीं लेने का, घबराने तेरे लिए अपन कुछ भी कर सकता है, ठीक है कुछ भी कह दे, यानी मतलब ये लफ्ज जेने मर्जी कह दे, मैं तेरे ना भाई टेंशन नहीं लेने का, तेरे लिए अपन कुछ भी कर सकता है, चल स्टार्ट साउंड कैमरा एक्शन एक्शन भाई टेंशन नहीं लेने का, तेरे लिए अपन कुछ भी कर सकता है। मेरा सवाल है छोटी छोटी लाइन छोटी लाइन आ रोक रोक ओ बोतियां लेना हां हां इनु जरा थोड़ा ना भर के कह जज्बात दे नाल ना कि तू हौसला दे रहे हैं आखरली दफा चलो कैमरा चलो जी चलो जी स्टार्ट साउंड कैमरा एक्शन भाई हां टेंशन नहीं लेने का भाई हां चार लोग उनके थे दो हमारे मर गए भाई मैं जिस रास्ते पे चल पड़ा हूँ भाई इस रास्ते पे मौत है भाई भाई कोई तो डायलॉग चला भाई भाई कोई तो डायलॉग चला भाई साले ने चारे मिक्स करते ए चो हुन तू आप ही कढ़ना हूँ जिन्ना ने पूरे फिल्म मिक्स कर देने भाजी एक भी नहीं सही नहीं नाले कोई तुसी अपना भी डायलॉग विच पाओ ना आओ मेरे को उदा ही डायलॉग बोले जाना थानू चल चल चलो जी चलो यार एडिटिंग चे इनू का कुछ कर लेगा तेरा सा आहो सी भाई तुसी को काट लेना विचो मेरा डायलॉग ठीक है 8 9 मेरे को दे देने विचो एक दो डायलॉग तुसी रख लियो बाकी हां हां जी बाकी काट देंगे बाकी अच्छा एडिट पे मैनेज कर ले हां जी एडिट तो मैनेज कर अगर तू मैच ही नहीं करेगा घंटे दे डायलॉग बनायो ना पूरे दे ते ओदे विचो निकल आने 15 मिनट दे हां 15 मिनट होते हैं यार मिनट मिनट निकल ला डायलॉग तो एक नहीं मान हुंदा अच्छे वाह वाह जंगल में आके उसका पता नहीं पूछते ओ जरा कैसा सी डायलॉग ओदा वा ना शेर का हां शेर का वाह ये कौन सी फिल्म से देखा जंगल में आके शेर का पता नहीं पूछते हां वाह वाह उसके उसके गुलाम खुद लेके आ जाते हाँ गुलामों के झुके हुए सर खुद रास्ता बता देते बता देते ये डायलॉग अगर तू रिपीट कर देना दादा ये अभी वाला जंगल वाला ओके कहता जंगल में आके शेर का पता नहीं पूछते गुलामों के झुके हुए सर खुद रास्ता बता देते हाय वाह वाह स्टार्ट साउंड कैमरा एक्शन एक्शन बॉस हाँ जंगल में आके चार उनके थे दो हमारे मर गए दो उनके मर गए मैं जिस रास्ते पे चल पा रहा हूँ इधर सिर्फ मौत है गुलामों के झुके हुए सर मैं आपके साथ हूँ बॉस टेंशन नहीं लेने का हाँ उन्हें चो काट लिया चार सिचुएशन उन्होंने तो देती हैं हाँ जी हाँ इजी हो जाए उन्हें काट लिया तू भी नहीं हले निकलना कोई भी नहीं निकलना इस फिल्म से हीरो बुलाना कर देना पहले भाई इस हैरिया सही मारता फिर उधर डायलॉग ही नहीं कुछ चलता था हाँ ऐस डायलॉग ही सी जंगल में आके शेर का पता नहीं पूछते इस्ताजी फिर हीरो ने किथे काम करना दसो हीरो लैदा टॉपिक है यार तू ओदे नाल ही नहीं चार डायलॉग दे बोले जांदे आप सपोर्टिंग में है ना तेनू हीरो दा कितना लगा तेरा हीरो ना तल्लक ही नहीं तेरा एदे नाल तल्लक आ उस्ताजी एक डायलॉग ओ बोलन फिर अगो ए रिप्लाई करे ना फिर इनू समझ आएगी ए विलन दा कोर्स गया वा नहीं ओ मेन विलन है ना ओ कोई टास्क देने फिर अगो गल सारी ए घर चल जण दही नू ले आउ मेन जे इन्हें करना सारी जिम्मेदारी असिस्टेंट ते हुंदी आ इरफान खान दी कहिंदा जिसने आम चूस के ना पिया उसने जिंदगी का मजा ही नहीं लिया लो आम चूस के ना पिया नरम करके ये है ते लोग पता नहीं इरफान खान दा इरफान खान साहब ते पता ही नहीं ओदा है ओए भाजी इहदे को तुसी सीधे सीधे फिल्म कराओ ਤੁਸੀਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ 15 ਮਿੰਟ ਫੇਰ ਨਿਕਲਣੇ ਆ ਇਹਨ ਸੈਡ ਮੂਵੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਫਟਰ ਲਵਾ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਲਮ ਇਦਾਂ ਹੀ ਹਿੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹਾਂ ਡਾਇਲੌਗ ਹੋਵੇ ਥਰਥੱਲੀ ਪੈ ਜੇ ਸੈਟ ਪੈ ਗਈ ਜੀ ਪੈ ਗਈ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੀ ਮੂਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਭਾਜੀ ਫਿਰ ਬਣਾ ਲਓ ਹੈ ਬੈਠ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਹੀ ਲਾਉਣੇ ਆ ਤਾਂ ਜੀ ਮਿੱਠੇ ਦੀ ਬੱਕਰੀ ਗਵਾਚ ਗਈ ਤੇ ਸੀਆਈਡੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਨ ਦਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਬੱਕਰੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣ ਦੀ ਬੱਕਰੀ ਹਾਂ ਜੀ ਉਹ ਟੀਮ ਲਾ ਦੇ ਫਿਲਮ ਹੀ ਬਣਾਓ ਤੁਸੀਂ ਮਿੱਠੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਬਣ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਬੜੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਯਾਰ ਉਹ ਫਿਲਮ ਵੇਖਣ ਚੱਲਦੇ ਜਿਹ ਚ ਮਸਤ ਸੈਡੀਆ ਆਇਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਗਲੀ ਸੀਨ ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਕੀਤੀ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸੀਨ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਪੈਸੇ ਫੜ ਕੇ ਘਰ ਦੇਣ ਆ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਆ
ਐਡਵਾਂਸ ਲੈ ਕੇ ਤਾਈ ਮਿੱਠਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਫਿਲਮ ਵੇਖੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੇਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਫਿਲਮ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਮੈਂ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇਖੀ ਇਹਨੇ ਫਿਲਮ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਪੂਰੇ 100-200 ਬੰਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਹੂੰ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਹੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਤੇ ਤਾਰੀ ਕਰਨ ਡਿਆ ਰਿਹਾਸਲ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਘਰ ਮੈਂ ਹੂੰ ਮੈਂ ਹੂੰ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੂੰ ਵਾਹ ਤੂੰ ਵੀ ਤਾਰੀ ਕਰ ਜੋ ਵੀ ਆਪਣੇ ਤੇ ਤਾਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਸੇ ਮਿਲਤਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਨਵਾਜ਼ੁਦੀਨ ਸਦੀਕੀ ਹਾਏ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਿਹਾ 20-25 ਜਾਂ ਨੇ ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਮਕਰੂਜ਼ ਹੈ ਕਿਸੇ ਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਤਾ ਇਹਦੇ 20-25 ਦੇ ਦੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਨੀ ਇਹਨੇ ਤੇਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ 52 ਮਿੰਟ ਦੀ ਫਿਲਮ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਦੇਖੀ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦੇ ਵਿਆਹ ਦੀ ਮੂਵੀ ਉੱਥੇ ਦੇਖ ਕੇ ਹਿਲਾ ਦਿਓਗਾ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਬੈਠੇ ਦੇਖਣ ਟਾਈਮ ਪੀਕਅਪ ਰੋ ਕੇ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਆਇਆ ਘਰ ਆ ਕੇ ਲੋਕੀ ਬੋਪੀਆਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਅੰਮੀ ਤੇਰੀ ਫਿਲਮ ਲੱਗੀ ਘਰ ਆਗਣੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਸਾਰਾ ਟੈਂਪਰ ਫੋਲਡ ਕਰਦਾ ਇੰਜ ਕਰਪੇਟਿਆ ਸਾਰਾ ਪੂਰੀ ਜੀ ਬਣ ਗਈ ਟਿਕਟੋਕ ਅੰਦਰੋਂ ਲਪੇਟਿਆ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਪੂਰੀ ਫਿਲਮ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਹੈਂਡ ਫਰੀ ਤੇ ਚੱਲਣ ਨੀ ਦਈ ਸੋੜਾ ਪੈਂਟ ਕੋਟ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਚਨੇਟੋ ਦੇਖ ਰੇੜ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਚਨੇਟੋ ਚਨੇਟੋ ਰਕਸ਼ਾ ਨੀ ਕਰਾਇਆ ਕੱਪੜੇ ਕਾਲੇ ਕਰਨੇ ਲੋ ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਅੱਬਾਸ ਸਾਹਿਬ ਫਿਲਮ 'ਚ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਪੂਰਾ ਯਾਰੋ ਮੇਰਾ ਗਾਣਾ ਤੇ ਕਰਦੇ ਅਪਲੋਡ ਕਰਤਾ ਹੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਮਾਰ ਦਿਓ ਜ਼ਰਾ ਐਡਿਟ ਹਸੀਬ ਨੇ ਕਰਾਇਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨਿਜ਼ਾਮ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਗਾਣਾ ਬਣਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਵੇਖੀ ਤੂੰ ਫਿਲਮ ਹੀ ਹਿੱਟ ਜਾਏਗੀ ਹਿੱਟ ਜਾਣੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਿਆ ਕਰਨੀਆਂ ਉਹ ਫਿਲਮ ਵੇਖਣ ਚੱਲਦੇ ਜਿਹਦੇ ਚ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮਸਤ ਵਿਲਨ ਆਏ ਵਿਲਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਦਬੰਗ ਦਬੰਗ ਇਸ ਟਾਈਪ ਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਪਿਸਤੌਲ ਵੀ ਭਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਫੜੇਗਾ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨੀ ਆ ਰਹੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਵਜ਼ਨੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਜੀ ਉਹ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਕੇ ਨਾ ਇੰਨੇ ਹੁਣ ਉਹ ਉੱਤੇ ਉਹ ਮਾਸਕ ਜਿਹਾ ਖਲ ਜੀ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਜਿਸਮ ਵਾਲੀ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਮੂੰਹ ਵੀ ਥੋੜਾ ਵੱਡਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤਾਜੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪਾ ਲਾਂਗੇ ਦੋ ਕੁ ਬੰਦ ਬੰਨ ਕੇ ਉੱਤੋਂ ਸਾਡੀ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਮੂਵੀ ਸਰਦੀਆਂ 'ਚ ਨਾ ਕਰਾਇਓ ਤੁਸੀਂ ਡੱਬ ਨਾਲ ਪਿਸਤੌਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਬਣਾ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਐਵੇਂ ਪਿੰਨੀ ਡਾ ਬੈਠੇਗਾ ਆਪਣੀ ਸ਼ੰਕਰ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾਮ ਰੱਖ ਅੱਛਾ ਸਤਾਜੀ ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਨੂੰ ਫਿਲਮ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ ਯਾਰ ਅੱਬਾ ਬੜਾ ਗੁੱਸਾ ਕਰਨ ਡਿਆ ਉਹਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਰੋਲ ਦੇ ਦੇ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਯਾਰ ਦੱਸ ਪੂਰੇ ਟੱਪਰ ਦੀ ਸਫਾਰਤ ਕਰੀ ਜਾਊਗਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਵਿਲਨ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਨਾਲ ਆ ਓਕੇ ਠੀਕ ਆ ਜੀ ਤੇ ਹਮਾਰਾ ਪੇਅਰ ਹੋਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪਕੜਾਓ ਮੁਝੇ ਗੋਲੀਆਂ ਦੋ ਉਹ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਗੋਲੀਆਂ ਲੈਣ ਜਾਏਗਾ ਠੀਕ ਆ ਤੇ ਵਾਪਸੀ ਦੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪੂਰੇ ਇੱਥੇ ਕਢਾਈ ਹੋਈ ਹੋਣੀ ਸੀਨ ਮਿਲਿਆ ਵਾ ਤੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਦਾ ਸੀਨ ਸੀ ਇੱਕ ਅਸਲੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਫਾਇਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਹੀ ਸੋਲੋ ਲਿਆ ਵਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰਾ ਅਸਲੀ ਪੂਰਨਮ ਕਰ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਅਸਲੀ ਪੁਲਿਸ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਉਹ ਸੀਨ ਕੀਤਾ ਯੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕੇ ਹਾਥ ਹੈ ਕਾਤੀਆ ਇਹ ਡਾਇਲੋਗ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਬਾਬਾ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਚਲ ਇੱਟਾਂ ਸੁੱਟ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਇੱਟਾਂ ਸੁੱਟਣ ਕੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਾ
लो जी नादरीन ख्याल रखो अपना, इंशाल्लाह कल फिर तुहाडे नाल मुलाकात होएगी। तो फिल्म आ रही अनकरीब, पंजाबी बनाने हैं कि उर्दू बनाइए? ताजी उर्दू ठीक है, उर्दू उर्दू विच हर तरह का रोल हो। नहीं ये भी हो सकता कि अगर उर्दू आ एक उन्हें जो बंदा रखे वो पंजाबी है। मतलब फिल्म च चलो ऐसा करते कल आले शो प्रॉपर अच्छे तरीके कर लेने ऑडिशन लेने ठीक है ना। मैं याद कर रहा है गाना भी, मैं गाना भी गावांगा प्लेबैक, तू ओदे ते इत्थे बैठे एक्ट भी करना। ओके मैं गाना गावांगा जिहड़ा तू सुनिया होवे, तू ओदा मुंह हिलाउणा और ओदा एक्ट भी करना, तैनूं हिरमन भी कोई बनाउणा। वाह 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 वाह, कोई कहदा हमें नमूना दिखा दे। हां नहीं सर जी, जेडी सैड सिचुएशन है वो फिर ए सैड करके करे, जेडी हैप्पी है वो हैप्पी। तारी कर, मैं आपने हल करता हूं, कर लेगा तारी। तारी तैनूं तारी लाया, उन्हूं मेरा 6 महीने हो गए उन्हें तारी नहीं लाई अब तक। अज जदों दी सर्दियां जड़ियां ने आराम आ तारी लाई होवे। अपना ख्याल रखो, इनू की कहना हूं ताजी, कल फिर आपसे मुलाकात होगी। कल फिर हो, फिर कल फिर आपसे मुलाकात होगी, तो अपना ख्याल रखो, देखते रहिए सजाद जानी ऑफिशियल। सजाद जानी ऑफिशियल इज कंटिन्यू। कल अगे कहते चार ताड़े मर गए, दो साढ़े मर गए। ओके जी, ओके जी नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़। थैंक यू। इस रास्ते पे मौत है, कहां आग है कहां धुआं धुआं, बच्चों की पहुंच से दूर रखें और हंसते रहें मुस्कुराते रहें, पाकिस्तान जिंदाबाद। वाह वाह वाह।